2022 पाकिस्तान फ्लड्स। जून 2022 से अब तक पाकिस्तान में सैलाब से कम 1136 अफराद फौत हो चुके हैं। ये सैलाब मामूल से ज़्यादा मानसून की बारिशों और पिघलते हुए ग्लेशियर से हुआ, जो गर्मी की शदीद लहर के बाद आया। ये सब मौसमियाती तब्दीलियों से मुंसलिक हैं। 2017 के जनूबी एशिया में आने वाले सैलाब के बाद ये दुनिया का सबसे मुल्क सैलाब है, जिससे 33 मिलियन अफराद मुतासर हुए। हुकूमत पाकिस्तान ने मुल्क भर में सैलाब से अब तक $10 बिलियन अमरीकी डॉलर के नुकसान का तखमीना लगाया है। अगस्त 2022 में सैलाब से मुतल्लिक़ इमदादी कार्रवाई के दौरान हेलीकॉप्टर के हादसे में 6 फौजी अफसरान जान की बाजी हार गए।